क्या तुमने सोचा कुत्ते बिल्ली की आंखें रात में चमकती हैं? टॉर्च मारो तो एकदम ग्लोइंग, पर हमारी आंखें नहीं चमकती। ऐसा क्यों? हम कम स्पेशल हैं क्या? देखो, बिल्ली और कुत्ते की आंखों में एक एक्स्ट्रा लेयर होती है जिसे टैपिटम लूसिडम बोलते हैं। ये लेयर एक मिरर की तरह काम करती है। जो भी रोशनी आंख में आती है उसे ये रिफ्लेक्ट कर देती है। तो रोशनी 2 बार रेटिना से गुजरती है, एक बार जाते हुए, एक बार आते हुए। इससे रात में भी साफ दिखता है। हमारी आंखों में ये लेयर नहीं है, इसीलिए हमें रात में कम दिखता है और आंखें नहीं चमकती। हाँ, फोटो में लाल आंखें जरूर आती हैं। वो फ्लैश की रोशनी रेटिना से रिफ्लेक्ट होती है जो रेड होती है। तो हम चमकते तो हैं, बस थोड़े डरावने तरीके से।